अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या हाल है? उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज की वीडियो सोनी टीवी के बारे में 1435 मॉडल है या 2135 है या 1434 मॉडल है। तो जिसमें ये सर्किट लगा हुआ है, ये IC CX से 1213 IC लगा हुआ है। तो इसके बारे में ये वीडियो है और इसके बारे में मैं काफ़ी कुछ बताने वाला हूँ। तो इस मॉडल के या इस किस्म का अगर सर्किट लगा हुआ है, जो भी टीवी है, जो भी मॉडल है, तो आपने सिर्फ इस मेन जो सर्किट है, कंसेप्ट है, वो लेना है। बाकी तकरीबन मॉडल सारे एक जैसे होते हैं और उनके जो सर्किट डायग्राम है वो तकरीबन तकरीबन एक जैसे होते हैं। ये टीवी मेरे पास आवाज़ के लिए आया था, लेकिन इसके और भी कुछ नक्स हैं जो उसके टिप्स एंड ट्रिक्स हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसका ये है कि ये किसी मैकेनिक से आया है और काफ़ी उसने छेड़ा है, आईसी भी छेड़ा है और भी बहुत कुछ, और आईसी दूसरा डाला है, लेकिन इसका आवाज़ नहीं आ रहा था। और वो कह रहा है कि कभी-कभी आ जाता है, फिर चला जाता है। तो इसमें अक्सर ये मसला होता है कि इसका एक जैक होता है। ये जैक अगर ख़राब हो तो उसको, ये जो पिनें हैं जो अभी डायरेक्ट हुई है ये वाली, इनको आपने डायरेक्ट कर देना है, जॉइंट कर देना है। अगर इससे मसला आपका हल नहीं होता तो इसमें जैक वैसे नहीं है, ये पहले से कंपनी से इसमें टाँका लगा हुआ है। तो इसका जो मेन मसला होता है वो इन 2 ट्रांजिस्टर का होता है, जो आप देख रहे हैं। मैं आपको थोड़ा-सा ज़ूम करके दिखाता हूँ। तो ये 2 देख रहे हैं, ये चिप ट्रांजिस्टर, इनको आपने निकाल के फेंक देना है। इससे टीवी की आवाज़ पे कुछ भी असर नहीं होता, कोई मसला नहीं होता, ये आपने निकाल देने हैं। तो मैं इसका आवाज़ आपको फिर चेक करके दिखाता हूँ। इसके बाद एसटीआर के बारे में कुछ मालूमात है, कुछ प्रोटेक्शन पिन के बारे में मालूमात है, वो भी मैं आपको सारा बताता हूँ। तो ये ट्रांजिस्टर निकाल के मैं इसका जो आवाज़ है वो आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो स्विच लगा के आप देख सकते हैं, इसका जो आवाज़ होता है, जो शोर होता है, वो आप सुन सकते हैं। ये आप देख रहे हैं आवाज़, सॉरी सुन रहे हैं। तो स्पीकर सॉरी देख रहे हैं और आवाज़ सुन रहे हैं। तो उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी इस टिप्स के बारे में या इस नक्स के बारे में। इसके बाद अगर आपका टीवी बिल्कुल सब वोल्ट ओके है और वो स्टैंड बाई नहीं, सॉरी, ऑन भी है और उसकी एचडी नहीं बन रही, और अगर एचडी नहीं बनती यानी कि आपका जो हीटर नहीं, फिलामेंट नहीं जलता, तो और फ्लाईबैक ऑन नहीं होता, तो ये CX A1213 है। इसका 21 नंबर पिन ओपन कर दे। ये इसका रेफरेंस पिन है और प्रोटेक्शन पिन भी आप बोल सकते हैं। तो इसको आप ओपन कर दे तो आपका टीवी ऑन हो जाएगा, आपका कोई इशू नहीं होगा, आपका टीवी बिल्कुल सेट हो जाएगा। इसके बाद सप्लाई का मसला होता है, तो उसमें काफ़ी चीज़ें अक्सर ख़राब होती है, लेकिन मेन एक चीज़ ख़राब होती है, वो किसी का उस पे शक भी नहीं पड़ता, वो है एसटीआर के साथ 680 ओम की रेजिस्टेंस। वो यहाँ पे लगी होती है। अगर आपका एसटीआर ख़राब है और आपने नया डाल दिया तो ऑन नहीं हो रहा, तो ये 680 ओम वाली रेजिस्टेंस आप चेंज कर दें। इसके बाद काफ़ी चीज़ें, वो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो वो कभी डिटेल पे आपको समझाऊँगा। लेकिन टीवी का दौर भी आजकल ख़त्म हो रहा है, तो इसका ज़्यादा इतना इसकी ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है आजकल। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल आइकन को भी ऑन कर दें, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे।